नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल लारा इलेक्ट्रॉनिक में। दोस्तों आज मेरे पास में एक होम थिएटर आया है जो कि आईकॉन का है और इसमें बात करते हैं प्रॉब्लम की। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसके दो साइड बज रहे हैं और दो साइड ऑफ है, यानी कि दो में आवाज़ आ रही है, दो में आवाज़ नहीं आ रही है। और इसका मेन बूफर भी नहीं बज रहा। तो देखते हैं प्रॉब्लम इसमें क्या है। पहले मैं आपको इसको बजा कर दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें लाइट आ गई है। इसमें पेन ड्राइव लगा देता हूँ। तो हमारा पेन ड्राइव चालू हो गया है। तो इसमें मैं सबसे पहले स्पीकर लगाता हूँ। तो हमारा एक साइड का बज रहा है, ये बज रहा है और ये भी बज रहा है और ये हमारा बंद है, ठीक है ना। ये बंद है, ये चालू है, ये बंद है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके बूफर की, सामने वाले की। तो सामने वाला सबसे पहले हम बूफर की ये खोलकर देखते हैं कहीं वॉल्यूम ख़राब तो नहीं, क्योंकि हमारा वॉल्यूम थोड़ा हिल रहा है। देखो आप देख सकते हैं। तो इसमें तो हम वॉल्यूम नहीं डालते हैं और पीछे का सेक्शन देखते हैं कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। जैक ख़राब है, हम इसका जैक ख़राब है या फिर उसकी आईसी ख़राब है या फिर जो रेजिस्टेंस लगी होते हैं छोटे छोटे वो ख़राब है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में दोस्तों। तो इसको खोल लेते जल्दी से। तो दोस्तों ये हमारा बोर्ड है। पहले इसकी आईसी की कंडीशन देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों जैसा कि मुझे दिखाई दे रहा है इसकी आईसी यहाँ जल चुकी है। मैं आपको कैमरे की मदद से थोड़ा पास से दिखाने की कोशिश करता हूँ। आपको दिखाई दे रहा हो जो आईसी ये लगी हुई है, ये आप देख सकते हैं ये जल चुकी है। तो हमारी प्रॉब्लम यही है कि इसमें ये आईसी ख़राब है। तो इसमें नई आईसी और एक नया हम वॉल्यूम डालते हैं, फिर इसको बजा कर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसकी आईसी निकाल लेता हूँ मैं। तो दोस्तों इसका बोर्ड मैं खोल लेता हूँ। और बोर्ड खोलकर उसके बाद मैं आईसी लगाता हूँ। अगर आपके पास में भी अगर ऐसा फोल्ड अगर आता है तो सबसे पहले आप वॉल्यूम शॉर्ट करके देखें, उसके बाद में है आईसी तक पहुँचें, क्योंकि अक्सर ज़्यादातर इसका वॉल्यूम ख़राब निकलता है, आईसी हमारी सही निकलती है। लेकिन इस केस में बूफर का वॉल्यूम ख़राब निकला है और आईसी और इन वाली स्पीकरों का आईसी ख़राब निकला है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसकी आईसी भी खोल लेता हूँ और निकाल कर दूसरी लगाता हूँ और देखता हूँ कौन सी लगी हुई है। ज़्यादातर तो 20-30 लगी हुई आती है और अब तो 20-50 भी लगी हुई आ रही है बूफरों में। तो देखता हूँ इसमें कौन सी लगी है। दोस्तों आईसी को इस तरह निकालें इसकी प्रिंट ख़राब ना हो, क्योंकि प्रिंट ख़राब होने पर बहुत भद्दा लगता है। तो हमारी आईसी निकल चुकी है, इसका नंबर 2030 है। तो मैं एक नई आईसी
इसमें डालता हूँ, जो कि ये आईसी है। उसके बाद में फिर इसको बजाकर देखते हैं। अगर आपके पास में हीट सिंक है तो आप हीट सिंक का प्रयोग करें, क्योंकि ये हीट सिंक आईसी को ठंडा रखती है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास है तो। वैसे ज़्यादा महंगी नहीं आती है, 15 रुपये की 20 रुपये की हीट सिंक आती है। इस हीट सिंक कंपाउंड को थोड़ा सा लगा दें, जिससे कि आईसी हमारी ठंडी बनी रहे। इतनी अच्छी तरह से सर कोई नहीं आपको समझाएगा। अगर आपको फुल XYZ कुछ भी सीखना हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हर एक आइटम वो रिपेयर करता हूँ जो हम अपने घर में यूज करते हैं। हमारी आईसी लग गई है और मैं अपने चैनल पर हर चीज़ वो डालता हूँ जो हम अपने घर में यूज करते हैं। और मैं इसके बोर्ड को कस देता हूँ। तो दोस्तों हमारी आईसी लग चुकी है। मैं अब इस बोर्ड को जैसा था वैसे ही लगा देता हूँ। तो दोस्तों बूफर हमारा कस गया है, तो हम सबसे पहले इसको बजा कर देखते हैं। तो आप देख सकते हैं दोनों चारों हमारे बज चुकी हैं और वॉल्यूम भी हमारा काम कर रहा है। अब बात करते हैं, अब डालते हैं इसमें वॉल्यूम। तो जो बेस वाला वॉल्यूम हमारा ख़राब है, तो कैसे डालते हैं ये भी आप देख लें। और एक बात का ध्यान रखें, बहुत सुकून से डालें, जल्दबाजी की कोई बात नहीं है। तो दोस्तों इसका वॉल्यूम मैंने बदल दिया है फर्स्ट क्लास, और जिसके जो मैंने तार थे वो ऐसे लगा दिए हैं। और इस प्लेट को मैं कस लेता हूँ सावधानीपूर्वक, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें तार लगे हुए हैं। टूट जाएगा तो मेरी मेहनत बढ़ जाएगी। तो मैं इसको लगा देता हूँ। एक बार फिर से मैं आपको चेक करा के दिखा देता हूँ। देखो बेस का हमारा काम करने लगा फर्स्ट क्लास। इसमें पेन ड्राइव लगा के आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों एकदम फर्स्ट क्लास बज रहा, बहुत शानदार बेस आ रही इसकी, आप देख सकते हैं। इसके सब ओके हो गए हैं, पूरा हमारा बूफर चालू हो गया है। मैं इसके बाकी पेज कस लूँगा। अगर आपने दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने दोस्तों को शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।